हाई एवरीवन वेलकम बेक तो माय चैनल तो फ्रेंड इस वीडियो में हम सिंपल सेंटेंस डिसकस करने वाले हैं तो आज का हमारा फिर्स्ट सेंटेंस है सिंस लॉंग का मतलब होता है लंबे समय से मैं मिस्टेक मेरी गलती है मैं मिस्टेक मेरी गलती है सेंटेंस इज़ सो अरली इतनी जल्दी इतनी जल्दी डिग इन तूट पड़ो इख इन तूट पड़ो डिग इन तूट पड़ो सिंस ना सेंटोट इडि अभी नहीं Not yet, अभी नहीं Next sentence है No more, और नहीं Next sentence है This is much, इतना ही Next sentence देखते है Not you, तुम नहीं Not you, तुम नहीं Next sentence है Same here, मुझे भी So friend, यह कुछ ऐसे छोटे-छोटे sentences है जिनका यूज करके आप अपने इंगलीज को काफी इनहेंस कर सकते हो So next sentence है Over here, over here मतलब होता है यहाँ पर Over here, यहाँ पर Over there, over there का मतलब होता है वहाँ पर Over there means वहाँ पर Next sentence है Years ago, बहुत साल पहले Years ago, बहुत साल पहले Next sentence है Someday, someday का मतलब होता है किसी दिन Someday, किसी दिन Next sentence है Many times, कई बार Many times, कई बार Many times, कई बार So nice, बहुत बढ़िया So nice, बहुत बढ़िया It's me, यह मैं हूँ It's me, यह मैं हूँ It's me, यह मैं हूँ That's him, यह वो है That's him, यह वो है Next sentence God knows, भगवान जाने God knows, भगवान जाने God knows, भगवान जाने Nothing else, और कुछ नहीं Till now Ab तक, till now Ab तक, till now Ab तक Let's see our next sentence Move back, पीछे हटो Next sentence is My turn, मेरी बारी Not again, दोबार नहीं Not again, दोबारा नहीं So friend, यह कुछ ऐसे sentences हैं जो हमारी life में काफी important होते हैं हम इनका यूज करके अपनी language में काफी changes कर सकते हैं Next sentence है Not here, यहाँ नहीं Not here, यहाँ नहीं Let's see our next sentence Hold it Hold it, इसे पकडो Hold it, इसे पकडो Hold it, इसे पकडो Tighten it, इसे कसो Tighten it, इसे कसो Next sentence है Chill down, शान्त रहो Chill down, शान्त रहो Just now, बस अभी All of us, हम सभी Both of you, तुम दोनो Both of you, तुम दोनो Both का मतलब होता है दोनो Unpack it Unpack it, खोलो इसे Unpack it, खोलो इसे Unpack it, खोलो इसे Wrap it, लपेटो इसे Wrap it, लपेटो इसे Wrap it, लपेटो इसे Losen it, इसे धीला करो Losen it, इसे धीला करो इसी ढिला करो, let go, जाने दो, let go, जाने दो, let go, जाने दो, next sentence is, same here, मुझे भी, same here, मुझे भी, same here, मुझे भी, fix it, ठीक करो इसे, fix it, ठीक करो इसे, fix it, ठीक करो इसे, so friend, ये कुछ simple, short English sentences थे, जो मैंने आप लोगे साथ share की है, इन्हें आप अपने daily language में use कीजिए, trust me, आपकी language काफी improve हो जाएगी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो please channel को जरूर सब्सक्राइब करना, thanks for watching the video,